अगर आपके घर में बार बार कोई अजीब सी आवाज आती है, जैसे अचानक खटखट की आवाज या कुछ गिरने की आवाज, तो इसे नजरअंदाज मत करना, क्योंकि हर बार ये सिर्फ हवा या चीजों की आवाज नहीं होती। कहा जाता है कि जब आपकी जिंदगी में कोई बड़ा बदलाव आने वाला होता है, तो ऐसे छोटे छोटे संकेत मिलने लगते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, तो डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि समझो कि कुछ नया होने वाला है। आज बस एक काम करना, भगवान का नाम लेना और दिल से कहना, जो मेरे लिए सही है वही हो। यकीन मानो, अगर आपने सच्चे दिल से ये किया, तो जो भी होगा वो आपके लिए अच्छा ही होगा। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखो।